हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज हम गए थे एक वॉशिंग मशीन चेक करने, तो उसकी स्पिन वाली मोटर ख़राब थी। हमने मोटर मार्केट से लाई, टाइमर ख़राब था। हमने टाइमर और स्पिन मोटर चेंज की, नया टाइमर लगाया। हमने उसकी वायरिंग वगैरह मोटर की सेट की। वॉशिंग मशीन वर्किंग में हो गई। वॉश वाला चेक किया, फिर हमने ड्रायर वाला चेक किया। Then machine is working. So thanks for watching. Like, share, comment ज़रूर करें।